तो हेलो गाइस, वेलकम टू वर्क से सेटल चैनल। सो गाइस, तो देख सकते हैं हमारा प्यारा सा भी है। और गाइस, मैं आज बताने आया हूँ कि अगर आपके बिल्लियों को गांठ हो जाए, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे ये हमारे बब्जी को गांठ है, पीछे में देख सकते हैं यहाँ पे भी। तो गाइस, इसको कैसे सही करें, तो आप लोगों से मैं कहूँगा कि ये जो कंघी, इससे रोज़ आप लोग अपने बिल्लियों का बाल झाड़ा करें। और गाइस, ऐसे ही करा करें रोज़ रोज़ डेली। तो इससे आपकी बिल्लियों को गांठ नहीं निकलेगी। तो गाइज, तो इस शॉर्ट्स को लाइक सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट शॉर्ट में। तब तक के लिए टाटा बाय।